नमस्कार या क्षणाची सर्वात मोठी बातमी शिंदेच्या शिवसेनेला बाजूला करून भाजपने राष्ट्रवादी सोबत सरकार स्थापन करावं असं म्हणत केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले यांनी मोठा गोप्यस्फोट केला आहे नेमकं यावेळी आठवले काय बोलले पाहुया सत्तावन सीटे मतलब है और बीजेपी एक सो वन थर्टी टू सीटे चुनकर आई है तो अभी बीजेपी का मानना ये कि भाई ढाई साल एकनाथ शिंदे जी मुख्यमंत्री रहे है तो अभी देवेंद्र फडणवीस जी को तो मौका देना चाहिए और बीजेपी के हाईकमांड ने तय किया है कि देवेंद्र फडणवीस जी को मुख्यमंत्री बनाना है लेकिन एक नाथ सिंधे जी थोड़े नाराज है उनकी नाराजगी दूर करने की आवश्यकता है उनके बारे में महाराष्ट्र को बहुत बड़ा आदर भी है लाडली बहना का एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट महाराष्ट्र में हुआ और महाराष्ट्र के सफलता में मतलब एक शिंदे जी का भी बहुत बड़ा मतलब मतलब इम्पोर्टेंट रोल रहा है तो लेकिन अभी बीजेपी के पास इतनी सीटें है कि बीजेपी अभी मा मानेगी नहीं मुझे लगता है भाई एकनाथ शिंदे जी ने थोड़ा सा दो कदम पीछे आना चाहिए सर देवेंद्र फडणवीस जी चार कदम पीछे आए थे उन्होंने उनके नेतृत्व में काम किया था एक तो एक नाथ साहब ने एक तो डिप्यूटी सीएम बनना चाहिए या फिर अगर डिप्यूटी सीएम बनना उनके लिए ठीक नहीं है लेकिन केंद्र में मतलब उनको उन्होंने मंत्री बनने के लिए आना चाहिए ऐसा मेरा सुझाव है और उसके लिए जरूर माननीय नरेंद्र मोदी जी अमित शाह साहब विचार करेंगे और कोई ना कोई तो निर्णय जल्दी जल्दी होना चाहिए नाराजी ये अच्छी बात नहीं है एक शिंदे जी और उनके सभी सत्ताओं ने हमें ले की हमें बहुत बड़ी आवश्यकता है और हम सब लोग महायुति करके हम एक साथ आगे चलना चाहिए नहीं तो अपने जनता का विश्वास टूट जाएगा जनता ने अपने पर विश्वास रखा था इसलिए जल्दी जल्दी कॉम्प्रोमाइज होना चाहिए और बहुत बड़े विश्वास से ही जल्दी जल्दी मंत्रिमंडल का विस्तार होना चाहिए लेकिन उस मंत्रिमंडल में मेरे पार्टी को एक पद मिलना चाहिए इसी तरह की मांग मैंने पहले भी की थी और माननीय देवेंद्र फडणवीस जी को दो बार मैं मिला हूं अभी और कल भी मैं उनको मिला हूँ और आरपीआई को एक मंत्री पद देने का वादा मित्रांनो एकंदरीत संपूर्ण प्रक्रम पाहता संदर्भात तुमचं मत प्रतिक्रिया खाली कमेंट मध्ये नक्की सांगा चॅनलवरती नवीन असाल तर चॅनलला ला सबस्क्राईब करून आयकॉन नक्की दाबा